एक छोटे बच्चे की जान चली गई सिर्फ एक डोज कफ सिरप लेने से। राजस्थान के भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में एक 5 इयर्स के चाइल्ड ने सिर्फ 5 ml कफ सिरप पिया और कुछ ही देर में उसकी डेथ हो गई। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये सिरप था डेक्स्ट्रोमिथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 13.5 mg पर 5 ml, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में से लिया गया था। बनाने वाली कंपनी थी काइसोन फार्मा। अगर आपके घर में भी कफ सिरप है तो तुरंत चेक करें सिरप का नाम और डोज, कंपनी का नाम, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट या लेबलिंग मिसिंग हो तो तुरंत हटा लीजिए। और ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।